तुम सभी से डिस्कनेक्ट हो गए थे। खुशी, देखो मैं तुमको ऐसे ही नहीं देख सकता बिल्कुल भी। तुम क्यों ना एक नई लाइफ शुरू करो। क्या बात कर रही हो? तुम्हें लगता है कि कोई मेरी बेटी को अपनी बेटी मानेगा? मैं, अगर तुम मुझे एक मौका दो तो, और मैं तुमको हर वो खुशी देना चाहता हूँ खुशी। सच? झील सी इन आँखों में डूबना चाह